Good morning, student. Good evening, students. Once again, let me revise. This is SQL. You can see here SQL, which meant for the structured query language. SQL stands for the structured query language, right? And the types of the SQL, we have got the three types of SQL, that is DDL. DDL, it stands for data definition language. Second, DDL, right? DDL, data definition language. DDL are the, these are the set of command. These are the set of commands which is used to create the database object, right? These are the set of command which is used to create, okay? So what is DDL? Data definition language. These are the set of commands which is used to create the database object. Database objects, or it is also called as schema. And well, I have defined you database object. It is table, query. Table, query, and forms, we have seen these are the database objects. So DDL, data definition language. Then we have the next, it is DML. It stands for the data manipulation language. Okay, what does it stand? It stands for data manipulation language, right? Data manipulate. Now, what are the data manipulation language? Data manipulation commands we have got, that is insert, update, and delete. Okay, with that we will see. Let's have a practical. As I told you that I will be showing you practically. Let's see it practically. Okay. So before we go to the practical, we will create a table. The name of the table. If a screen is clear to you, so let's see. We are going to create a database, a school. The name of database will be a school. So what is the command? You will note the command also. So first, create database, then after it is a school, right? I had given semicolon, then I have pressed enter. You can see the query. Okay, you can see here. Okay, you can see here it is query. Okay, one row affected. When your SQL statement is correct, you will get a message that query okay, one row affected, right? If you have not got this statement, it means there is error, right? So let's see. So the database has been created. Now how to check whether the database has been created or not? So यहाँ पर हम लोग को पता करना है कि database हमारा बना या नहीं. Database का नाम क्या है? School है. ठीक है, database का नाम क्या है? स्कूल है. अब हम लोग देखेंगे डेटाबेस हमारा बना या नहीं. ये कैसे देखेंगे? लिस्ट ऑफ डेटाबेस को देखने के लिए वी हैव द कमांड शो डेटा बेसेस. बेसेस, राइट? शो डेटा बेसेस. यू कैन सी हियर आई हैव रिटन एंड यू कैन सी द शो डेटा बेसेस. इट हैज रिटर्न द फॉलोइंग. इट हैज रिटर्न द आंसर्स. सी, so just now I have created a table, a school. You can see here it is a school. Okay, so well, and this is the command. Okay, so databases, you can pen it down in your notebook. Pen it down. Okay, so databases. Okay, so databases, it will display the list of database present in your computer, present in your system. I hope it is clear. So we should move further. So after show databases, we will now we need to enter into the database. Okay, we need to open the database. For this, here we have use, and then use is followed by the name of the database, right? So the name of my database here is school. Abhi humne jo database create kiya hai, uska naam kya hai? School, right? Use school, right? अगर मान लो यहाँ पर देखो, यहाँ पर डेटा एंड व्हाट हियर वी हैव सीन अ मैसेज डेटाबेस चेंज. यू कैन सी हियर दिस इज द कमांड व्हाट वी हैव गिवन यूज स्कूल. ठीक है, ये कमांड हम यहाँ पर दिए यूज स्कूल. ठीक है, एंड इट हैज बीन एग्जीक्यूटेड प्रॉपरली, इट हैज गिवन द मैसेज डेटाबेस चेंज. ओके, नाउ सपोज सिमिलरली, अब हम चाहते हैं कि स्कूल में हमको नहीं काम करना, दूसरे डेटाबेस में. यहाँ पर हमारा एक डेटाबेस है क्यूज डीबेस, ये डेटाबेस के अंदर जाना है. तो हम क्या कमांड लिखेंगे? व्हाट कमांड वी विल राइट?
let's see. We will write use quiz debate. Okay, then I have given again. You can see here it has given a prompt that database changed. Here it has also again given database changed. Now try to give some else. हम लोग कोई दूसरा डेटाबेस का नाम देते हैं जो डेटाबेस हमारे पास है ही नहीं, उसका नाम देकर देखते हैं क्या होता है. ठीक है, उसका नाम हम देकर देखते हैं क्या होता है. ठीक है, लेट्स सी, उसका नाम हम देकर देखते हैं क्या होता है. ठीक है, तो देखते हैं. यूज, व्हाट आई एम राइटिंग, यूज use अब यहां पर हम लिख देते हैं स्कूल का स्पेलिंग गलत लिख देते हैं SKOOL. ठीक है, अब देखो इट हैज गिवन अ एरर, राइट. व्हाट दिस इज गिविंग, ओके. यू कैन सी हियर दैट यूज स्कूल, व्हाट आई हैव रिटन इज दिस, मैं जो लिखा हूं स्कूल. अब देखो हमारा ये डेटाबेस में, इसमें कहीं पर ये वाला डेटाबेस है, ये वाला डेटाबेस है कहीं पर, यूज स्कूल ये कहीं नहीं है, ये वाले में कहीं नहीं है. ठीक है, तो यहां पर लिख रहा है अननोन डेटाबेस स्कूल. ठीक है, ये क्या लिख रहा है, अननोन डेटाबेस स्कूल. ठीक है, तो हम समझते हैं कि ये समझ में आ रहा होगा. आई होप इट वुड बी क्लियर टू यू, समझ में आ रहा होगा. ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग डेटाबेस बना लिए, डेटाबेस बनाने का कमांड. अब हम लोग देखते हैं, नाउ वी विल क्रिएट अ टेबल. ठीक है, अब हम लोग टेबल डेटाबेस को यूज करेंगे. यूज, पहले हम लोग डेटाबेस को यूज करेंगे, डेटाबेस को ओपन करेंगे. यूज स्कूल. ठीक है, यूज स्कूल. नाउ यू कैन सी एज आई हैव रिटन यूज स्कूल, सी आई हैव रिटन यूज स्कूल, इट हैज प्रॉम्प्टेड अ मैसेज डेटाबेस चेंज्ड. ओके, now what we are supposed to do, now we supposed to do that we need to create a table. ab hum log ek table create karenge. theek hai, bahut simple sa table create karenge. theek hai, roll number name class aur date of birth itna hi rakhenge. theek hai, to dekho hum log ye batao ki create table kaun sa command ka hum log use karenge. we will use the command create table. ठीक है, देखो यहाँ पर क्रिएट टेबल. ओके, क्रिएट टेबल STUD, दिस इज द नेम ऑफ माय टेबल, क्रिएट टेबल स्टूड. ओके, एंड द फर्स्ट एट्रीब्यूट इज रोल, इट्स डेटा टाइप इज INT. ओके, एंड इट विल बी ऑफ 3, इट्स साइज विल बी 3. देन आफ्टर आई एम टेकिंग नेम, ओके, इट विल बी कैर एंड इट विल बी ऑफ साइज 30. ओके, एंड देन class it will be integer and it will be of size 2, right. Then I am taking section. Okay, then I am taking section, it will be of size character and it will be of size 1. Okay, so then next I am taking sex, it will be of character 1. Okay, then I am taking DOB. तो DOB अभी नहीं लेते हैं, DOB छोड़ देते हैं, इतना ही लेते हैं. अब देखो यहाँ पर इसको हम ऐसे क्लोज करते हैं. ठीक है, अब इसके बाद सेमी कॉलोन दे दीजिए. ठीक है, तुम देखो यहाँ पर हम क्या क्या काम किए हैं, अभी बच्चों समझने का कोशिश करोगे. ठीक है, अभी समझने का कोशिश करोगे. सो लेट्स सी वंस अगेन. So here it is a create table. See here, what is this? Here stud. Okay, it is a name of the database. Stud is the name of the database. I hope it is clear. ठीक है, देखो यहाँ पर ये stud क्या है, database का नाम है. अब देखो यहाँ पर ये bracket है, यहाँ पर ध्यान देना है कि ये देखो यहाँ पर एक bracket है. ठीक है, here it is bracket. और यहाँ पर देखो एक और bracket है, here it is closing bracket. Okay, यहाँ पर देखो हम दिखा देते हैं, देखो एक ब्रैकेट यहाँ है, एक ब्रैकेट यहाँ है. ठीक है, और दूसरा
एक सेकंड देखो, एक ब्रैकेट यहाँ पर है, क्रिएट टेबल का हमारा ओपनिंग ब्रैकेट यहाँ हो गया और दूसरा हमारा ब्रैकेट यहाँ पर हो गया, ठीक है, दूसरा ब्रैकेट हमारा यहाँ हो गया। अब ये दोनों ब्रैकेट्स के बीच में, ये दोनों ब्रैकेट्स के बीच में हमारा पूरा हमारा जो है वो टेबल का कॉलम का डिस्क्रिप्शन यहाँ पर देखो ये स्टोर रहेगा, ठीक है, ये देखो पूरा डिस्क्रिप्शन, ठीक है, ये देखो पूरा जो डिस्क्रिप्शन है यहाँ तक ये दोनों ब्रैकेट के बीच में रहेगा, ठीक है। आई होप इट इज क्लियर टू यू, ये समझ में आ रहा होगा। तो हमारा देखो पहला एट्रीब्यूट क्या है, हमारा पहला एट्रीब्यूट है, द फर्स्ट एट्रीब्यूट इज रॉ, इट्स साइज इज इट इज इट्स डेटा टाइप इज इंटीजर, ओके, रॉल इट्स डेटा टाइप इज इंटीजर, ओके, देन वी हैव गॉट द सेकंड दैट इज नेम, इट्स डेटा टाइप इज कैरेक्टर एंड इट्स साइज इज 30। थर्ड हमारा एट्रीब्यूट कौन सा है, थर्ड एट्रीब्यूट है क्लास इंटीजर और इसका साइज कितना है, साइज 2 है। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट है हमारा सेक्शन, ओके, इट इज कैरेक्टर साइज 1। देन वी हैव सेक्स, इट इज आल्सो ऑफ कैरेक्टर टाइप एंड इट्स साइज इज 1। आई होप इट इज क्लियर टू यू, ठीक है, ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जब ये चीज हो गया तो अब हम यहाँ पर क्या है, इसमें हम एंटर प्रेस करते हैं। एज वी हैव प्रेस द एंटर यू कैन सी इट हैज गिवन अ कमांड क्यूरी ओके 0 रो अफेक्टेड, ओके क्यूरी, ओके क्यूरी ओके 0 रो अफेक्टेड, ठीक है, क्यूरी ओके दे दिया, इसका मतलब कि हमारा स्टेटमेंट सही था। अब हम देखेंगे कि हमारा टेबल बना या नहीं बना, ठीक है, तो हमारा टेबल बना या नहीं बना, तो सबसे पहले हम यहाँ पर टेबल लिस्ट ऑफ टेबल्स इनसाइड द डेटाबेस, तो कमांड इट इज शो टेबल्स TABLES, ओके, देखो यहाँ पर हमारे डेटाबेस में कितने टेबल्स है, तो हमारे डेटाबेस में यहाँ देखो एक टेबल है stood। अब हम डेटाबेस को चेंज कर देते हैं, ठीक है, अब हम डेटाबेस को चेंज करते हैं, ठीक है, मान लो अब हम डेटाबेस लिखते हैं यूज, इसको हम यूज कर लेते हैं यूज यूज क्विज डिबेस क्यूज डी बेस, ठीक है, यूज क्विज डिबेस, डेटाबेस को चेंज कर दिए। अब इस डेटाबेस के अंदर में कितने टेबल हैं देखना है, तो सो टेबल्स, ओके सो टेबल, देखो इसके अंदर में दो टेबल है, पहला टेबल है आंसर, दूसरा टेबल है क्वेश्चन, ठीक है, दिस इज द न्यू डेटाबेस। अब हम किस डेटाबेस के अंदर चले गए, क्यूज डिबेस के, पहले हम किस डेटाबेस के अंदर थे, पहले हम स्कूल डेटाबेस के अंदर थे, इस डेटाबेस के अंदर थे, ठीक है, ये समझ में आया। तो अब हम देखेंगे, फिर से हम लोग वापस चलते हैं अपने डेटाबेस में जिस पर हम लोग काम कर रहे थे, हमारा डेटाबेस कौन सा था, यूज, हमारा डेटाबेस था स्कूल, यूज SCHOOL, ठीक है, फाइनली वी हैव केम इनसाइड, नाउ यू हैव सीन दैट डेटाबेस चेंज, नाउ वी विल राइट सो टेबल्स, ओके यू कैन सी द टेबल इट इज स्टूड, राइट, आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट, तो ये स्टूड आ गया। अब हमें टेबल स्टूड का स्ट्रक्चर देखना है, नाउ व्हाट वी नीड टू डू, we need to view the structure of the table, to hum yahan par kya likhenge, disk stud, right, disk stud, now see what which command I have used the command disk stud, you can see here, okay, which command I have used disk stud, okay, disk stud, theek hai, desc, disk, it is followed by the table name, उसके बाद क्या आता है, उसके बाद टेबल का नाम आता है, ठीक है, disk stood, ठीक है, stood is the name of the table। अब मेरे टेबल का स्ट्रक्चर ये दिखा रहा है, मेरे टेबल का स्ट्रक्चर में क्या है, what is in my table, the first thing in my table is, you can see here, the first thing which lies in my table is roll number, its data type is integer, okay, then is name, its data type is character and size 30, then it is class, its data type is integer and size 2, its section, and then it is of character 1, and then sex, it's of character 1. I hope
you would have understood it. Any problem to anybody? So finally, now what we have? We have created a table. Now the structure of table, we have created a table. Okay, and the structure of table, this is the structure of the table, what we are saying. Table ka hamara structure table ban gaya. Table ke structure ko hum dekh liye. Hamara agla kaam hota hai ki ab hum isme data ko dale. Theek hai, ab hamara agla kaam kya hai? Isme hum data ko dale. So data ko dalne ke liye hum quiz command ka use karenge? DML ka use karenge. DML insert karne ke liye yahan par insert, insert into stood, insert into stood, matlab insert into likhenge, uske baad table ka naam likhenge, fir uske baad likhenge values, then we will write values, okay, aur uske baad likho yahan par se values likhne ke baad systematically isi order mein, pehle role hai to role ka value denge, fir name hai to name ka value denge, फिर क्लास है तो क्लास का वैल्यू देंगे, फिर सेक्शन है तो सेक्शन का, फिर सेक्स है तो सेक्स का वैल्यू देंगे. समझ में आ गया? तो इसी ऑर्डर में देंगे. ऑर्डर हमारा यही रहेगा, यही हमारा ऑर्डर रहेगा. पहले रोल, फिर नेम, फिर क्लास, फिर सेक्स, फिर सेक, उसके बाद फिर सेक्शन. ठीक है, तो इसी ऑर्डर में हम लोग वैल्यू को डालेंगे. ठीक है, तो चलो पहले हम डालना स्टार्ट करते हैं. ठीक है, सबसे पहले रोल का वैल्यू. रोल कैसा है? रोल इंटीजर है, तो हम यहाँ पर वन लिख दिए, कॉमा, ईच वैल्यू विल बी सेपरेटेड बाय कॉमा. ठीक है, फिर उसके बाद नेम का वैल्यू डालते हैं, जे आई टी ई एन डी आर जितेंद्रा. ठीक है, देन क्लास, आई एम गिविंग. क्लास का डेटा टाइप क्या है? इंटीजर टाइप का है. उसमें हम जो भी वैल्यू डालेंगे वो कैसा वैल्यू डालेंगे? इंटीजर वैल्यू डालेंगे, 10. मगर यहाँ पर कॉमा हम नहीं दिए हैं. ठीक है, 10 दे दिया. देन सेक्शन, चलो सेक्शन ए में हम चले जाते हैं. ठीक है, फिर उसके बाद सेक्स, इट इज मेल. ओके, मेल. एंड फाइनली आई विल क्लोज दिस. सी, यहाँ पर देखना क्या है, फिर यहाँ पर हम एक बात दिखाना चाहेंगे यहाँ पर कि देखो ये इंसर्ट इनटू स्टूड, इंसर्ट इनटू कमांड है, और स्टूड हमारा टेबल का नाम है. स्टूड हम किस टेबल में डालना जा रहे हैं? स्टूड टेबल में जा रहे हैं. और वैल्यूज डालने, वी आर गोइंग टू एड द वैल्यूज. और वैल्यूज का सीक्वेंस यही रहेगा, रोल, सबसे पहले रोल है तो देखो रोल का वैल्यू हम पहले डाले, फिर है नेम तो देखो यहाँ नेम का वैल्यू डाले, फिर है उसके बाद क्लास तो फिर यहाँ क्लास का वैल्यू डाला, फिर उसके बाद है सेक्शन तो देखो उसके बाद सेक्शन का वैल्यू डाला, फिर उसके बाद सेक्स है देखो एम डाल दिया. ठीक है, आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट. आफ्टर डूइंग दिस यू व्हाट यू विल डू, यू आर सपोज टू प्रेस एंटर सेमी कॉलोन एंड एंटर. व्हेन यू विल गिव एंटर यू विल फाइंड हियर दैट it has so given a message query one record affected, means no error, it has been executed, it has been executed. ठीक है, फिर ठीक उसी प्रकार अब हम इसमें दूसरा रिकॉर्ड भी डालेंगे. ठीक है, दूसरा रिकॉर्ड भी डालेंगे. ठीक है, देखो यहाँ डालते हैं insert into stood values roll number 2. It is then after name का वैल्यू डालेंगे रानी and class 10th, then section B and sex female. Okay, so this is bracket close, यहाँ पर डाल दिए. ठीक है, फिर हम नया डालते हैं insert into stud stood values roll number three Archit, okay, roll number 3, Archit, class 10th, and section A, sex, male, okay, and next, insert into stored values 4, Seema, it is, C is of 9th, okay, 9th, and then B, section B, and sex, female. Okay, so finally I have done. Now, अब हमारा रिकॉर्ड इंसर्ट हुआ.
कि नहीं हुआ ये देखना है। तो हम कमांड यूज करेंगे सेलेक्ट सेलेक्ट स्टार फ्रॉम टेबल का नाम स्टड, ठीक है, टेबल का नाम यू कैन सी हम कौन सा कमांड दिए। देखो यहां पर हम क्या लिखे, सेलेक्ट स्टार, स्टार का मतलब होता है सारा कॉलम, रोल भी दिखाओ, नेम भी दिखाओ, क्लास भी दिखाओ, सेक्शन भी दिखाओ, सेक्स भी दिखाओ। कहने का मतलब है कि टेबल में जितना कॉलम है वो सब को दिखाओ। जैसे मान लो अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर हम एक चीज और करते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम ये वाला बात जब हम लिखेंगे तो समझ में आ जाएगा। सेलेक्ट सेलेक्ट रोल फ्रॉम स्टूड, ओके, तो ये सिर्फ रोल दिखाएगा। मान लो हमें देखना है सेलेक्ट रोल कॉमा नेम फ्रॉम स्टूड स्टूड, ठीक है, तो देखो रोल और नेम, ठीक है, दोनों तुमको दिखाई दे दिया, ठीक है, रोल और नेम भी दिखाई दे दिया, ठीक है। देन आफ्टर आफ्टर मान लो यहां पर लिखते हैं सेलेक्ट सेलेक्ट रोल रोल कॉमा नेम कॉमा सेक सेक फ्रॉम स्टूड स्टूड, ठीक है, तो ये क्या दिखाया, रोल नेम और सेक। अगर हम स्टार लिख देते हैं तो क्या होता है, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूड, ठीक है। व्हेन वी राइट स्टार इट मींस इट इज गोइंग टू डिस्प्ले यू द वैल्यूज ऑफ ऑल द कॉलम्स, जितने भी कॉलम हमारे स्टूड टेबल में है ये सबका वैल्यू दिखा दिया, ठीक है, रोल भी दिखाया, नेम भी दिखाया, क्लास भी दिखा दिया, सेक भी दिखा दिया, सेक्शन भी दिखा दिया, ये सारा कॉलम दिखा दिया। आई होप इट इज क्लियर टू यू, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। तो हियर वी हैव सीन हाउ टू, नाउ फाइनली नाउ वी विल लर्न हाउ टू डिलीट, ठीक है, तो उसके लिए कमांड क्या है हमारा, डिलीट फ्रॉम DELETE डिलीट फ्रॉम टेबल का नाम स्टूड, ठीक है, डिलीट फ्रॉम स्टूड। अब देखो अगर हम सिर्फ डिलीट फ्रॉम स्टूड लिख देंगे तो पूरा सबको डिलीट कर, जितेंद्र को भी डिलीट कर देगा, रानी को भी कर देगा, अर्चित को भी कर देगा, सीमा को भी कर देगा, ये सारे रिकॉर्ड को डिलीट कर देगा, ठीक है, इसको भी कर देगा, इसको भी कर देगा, इसको भी सबको कर देगा, ठीक है। हम चाहते हैं कि सिर्फ रानी को डिलीट करें, तो हम क्या लिखेंगे, डिलीट फ्रॉम स्टोर्ड, ठीक है, डिलीट फ्रॉम स्टोर्ड वेयर वेयर नेम इज इक्वल टू रानी, ठीक है, वेयर नेम इज इक्वल टू रानी। देखो अब यहाँ पर क्या नीचे लिखा, क्यूरी, ओके, वन रिकॉर्ड डिलीटेड। अब यहाँ पर हम सेलेक्ट करके देखेंगे, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टोर्ड, ठीक है, तो देखो रानी का नाम इसमें से गायब हो गया है, ठीक है, बस अभी का अभी और पढ़ना है।